भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के सबसे चहेते सुपरस्टार खेसारी लाल यादव इन दिनों एक बार फिर सुर्खियों में हैं। ये तो हम आपको अपनी पिछली रिपोर्ट्स में बता ही चुके हैं कि बिहार में बाढ़ का तांडव जारी है और बाढ़ पीड़ितों के लिए खेसारी क्या कुछ नहीं कर रहे हैं। तो हाल ही में खेसारी में एक समारोह में पहुंचे, जहां खेसारी ने बाढ़ पीड़ितों की मदद को लेकर एक बयान दिया है। क्या कुछ कहा खेसारी लाल यादव ने, आइए आपको सुनाते हैं। नहीं, मैंने कोई दान नहीं दिया है भाई, और मैं पेपर पे दान नहीं देता, और मैंने कोई दान नहीं दिया है। हाँ, मैंने छोटा सा एक हेल्प किया है लोगों को। एक लंगर चल रहा है मेरे तरफ से, रजनीश मिश्रा जी के बड़े भाई जो है मृत्युंजय मिश्रा जी, उन्होंने वहाँ पे हम जा नहीं सकते क्योंकि रास्ता नहीं है गाड़ी से जाने का, तो वो वहाँ पे मौजूद है। तो नरकटियागंज में लंगर हम, रजनीश भैया और अनंजय रघुराज जी सब लोग थोड़ा थोड़ा हेल्प किए हैं। तो शायद 4-5 दिन का खाना का व्यवस्था मैंने किया है वहाँ पे उनके थ्रू, मृत्युंजय भैया के थ्रू। और फिर मैं 25 तारीख को जा रहा हूँ, बेतिया में जा रहा हूँ, चिवरा और कुछ लंगर चलाने के लिए मैं खुद जा रहा हूँ उनके बीच में, और सीतामढ़ी जा रहा हूँ। तो आज उनके वजह से मैं स्टार बना हूँ, आज वही तकलीफ में है, तो शायद मेरे स्टारडम किसी काम की नहीं है। अगर हम इस सिलसिला में अगर इस समय अगर उनके पास नहीं है, तो शायद हमें एक्टर नहीं होना चाहिए, हमें हीरो नहीं होना चाहिए। क्योंकि सिनेमा में तो हम बहुत हीरोगिरी करते हैं, लेकिन रियल लाइफ में कभी कभी मौका मिलता है ऐसे करने का। तो आज उन्हीं के पैसे से हम अमीर हैं, तो अगर हम कुछ हेल्प उनके कर देंगे तो शायद उन लोगों को थोड़ा सा राहत मिल जाएगा। क्योंकि आज 2 रोटी के लिए वो तरस रहे हैं। तो हम कलाकारों का या हर उद्योगपति को, आज रामदेव बाबा को मैं कहूँगा कि रामदेव बाबा जब नेपाल का सुनामी आया था तो शायद वो बहुत सारे हेल्प किए थे, लेकिन आज बिहार उनको नहीं दिख रहा है। ऐसे नहीं कि वो नेपाल के लिए किए तो मुझे दुख है, बिल्कुल नहीं दुख है। कहीं ना कहीं इंसानियत उन्होंने निभाया, तो उनको बिहार के लिए भी इंसानियत निभानी चाहिए। मोदी जी बहुत सारे, आज तक अभी तक मैं मोदी जी का स्टेटमेंट नहीं सुना जो मोदी जी ऐसा कुछ किए हैं बिहार के बाढ़ के लिए, और ना ही नीतीश जी किए हैं, ना ही लालू जी किया है। कोई आदमी ऐसा नहीं है नेता जो कि उस बाढ़ पीड़ितों के लिए सोचे, और हर आदमी अपने चीज़ों के लिए, अपने कुर्सी के लिए सोच रहा है आज के डेट में। नीतीश जी, सुशील कुमार मोदी जी ने, मैं जब आ रहा था पटना से तो मैं देखा कि हेलीकॉप्टर दौरा कर रहे हैं। हेलीकॉप्टर दौरा करने से शायद हमारे पब्लिक की राहत नहीं मिल सकती है। आप उनकी नज़ारा देख सकते हैं, वो मदारी, आप उनको मदारी समझ रहे हैं, या मदारी समझ के आप बाहर से देख रहे हैं कि हाँ कैसे लोग डूबते हैं। तो आपको चल के जाना चाहिए उनके बीच में, और उनकी जितनी हेल्प हो सके आपको करना चाहिए। क्योंकि आज उन्हीं का मतदान से आपको लोग PM चुनते हैं, CM चुनते हैं। तो कोई भी आपकी हर वो अस्तित्व जो भी है, अस्तित्व आपकी है तो उस पब्लिक से है, और उस पब्लिक से ही आप हेलीकॉप्टर दौरा करते हैं। तो उनके लिए आपको लंगर चलाना चाहिए, और इतनी सारी चीज़ जो व्यवस्थित नहीं है उनको व्यवस्था देना चाहिए, तिरपाल देना चाहिए, उनके लिए घर बनाकर आप दीजिए, तो शायद हमारा बिहार तरक्की करेगा। लेकिन मुझे नहीं लगता कि कुर्सी के लिए इतनी लड़ाई हो रही है, तरक्की ये लोग अपनी सोच रहे हैं, किसी पब्लिक का नहीं। इस अपार घड़ी, दुख की घड़ी में और भी लोग, आपके जैसे लोग आगे आना चाहिए, और आप अपील करना चाहेंगे? मैं बिल्कुल अपील करना चाहूँगा, क्योंकि देखिए सबसे पहले तो उन नेताओं को जाना चाहिए जो पब्लिक के वोट से बनते हैं, और अभिनेताओं को जाना चाहिए जो कि वो पब्लिक ही आज हमको स्टार बनाई है। आज हम इस काबिल हैं, आज आप सबके सामने खड़ा होने की औकात मेरी है, तो ये औकात उनकी दी हुई है। और आज मेरे शरीर पे अगर ये कपड़ा भी है ना, ये 5 रुपये का हो या 10 रुपये का, उनके पैसे का पहनता हूँ मैं, तो कहीं ना कहीं उनके लिए हमारा दायित्व बनता है, हर स्टार की दायित्व बनता है। जे पेपर पे देने से अच्छा है कि हम उनके बीच में जाए। हम मुँह से कह देते हैं कि हमने 15 लाख दिया, 20 लाख दिया, 50 लाख दिया, इससे उन्नति नहीं होगी। आपने कहाँ दिया, कैसे दिया, किसको दिया, कोई मतलब नहीं है। आज हर आदमी अपनी रोटी सेकता है, आप कहीं देंगे, वो खिलाएगा नहीं खिलाएगा, कोई मतलब नहीं है। तो इसलिए मैं चाहूँगा कि हर आदमी जाकर उनके बीच में रह के उनके तकलीफ को महसूस करें। जो तकलीफ से आज हमें उन्होंने स्टार बनाया, इतनी तकलीफ झेलने के बाद भी उन्होंने स्टार बनाया, उसके बावजूद भी आज हमारे सिनेमा को वो देखते हैं। उनके पास 10 रुपये होता है तो वो 50 रुपया इकट्ठा करके अपना पेट काट के और हमारे सिनेमा को देते हैं। तो हमारा भी दायित्व बनता है कि उनके लिए हम जितना भी हो सके हम लाख ही खर्चा करें, उनके बीच में जाके 50 करें, 20 करें, जितना करें, जितना हो सके इंसान को उनके साथ आज रहना चाहिए। क्योंकि हर वक्त, हर महीने वो हमारे साथ होते हैं, हमारे लिए, हमारे हॉल में होते हैं, हमारे सिनेमा के लिए तालियां, क्लैपिंग, हर चीज़ वो। तो ऑडियंस ही हमारी भगवान है, और आज हमारा भगवान कष्ट में है। आज उनके शरीर से, उनके सर से छत हट गया है, मंदिर हट गई है, तो आज उनको ज़रूरत है हमारी, तो हमें वहाँ खड़ा होना चाहिए। नेक्स्ट 9 न्यूज़ के लिए अभिलाष की रिपोर्ट।